हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आपकी दोस्त अंजना। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक और दिव्य प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूंगी, जो है पतंजलि की श्वासाहारी प्रवाही। दोस्तों, क्योंकि मुझे कोल्ड हो रहा है और उसी से रिलेटेड आज का ये वीडियो भी है। कफ, कोल्ड, थ्रॉट इन्फेक्शन, उसी से रिलेटेड है दोस्तों आज का ये वीडियो। दोस्तों, एक बात मैं पहले क्लियर कर दूं कि मेरा पतंजलि से कोई भी लेना देना नहीं है। ये एज ए कफ सिरप, जैसे हम लोग खांसी की दवाई जिसको हम अपनी आम भाषा में बोलते हैं, उस तरह से इसको लेते हैं। और बेसिकली जो ये दवाई है दोस्तों, ये मैं अपने बेटे के लिए लेके आई थी। मैं आपको एक बात क्लियरली बताना चाहती हूँ, चाहे हम लोग ये बात माने या ना माने, जो ये बच्चों से रिलेटेड जितने भी कफ सिरप होते हैं, इवन आप खुद से महसूस कीजिए, आप जब कफ सिरप पीते हैं तो आपको ऐसा महसूस होता है कि नींद सी आ रही है, सर भारी भारी लग रहा है, ऐसा मन करता है कि थोड़ी देर सो जाए, क्योंकि दोस्तों उसमें अल्कोहल होता है। तो दोस्तों, बच्चों के लिए तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। तो मैंने उसको, वो 4 साल का हो जाएगा अक्टूबर में दोस्तों, मैंने उसको कोई भी, चाहे पीडियाट्रिशियन ने रेकमेंड किया हो, वो भी मैं कफ सिरप उसको नहीं देती। जब भी उसको खांसी ज़ुकाम इस तरह की प्रॉब्लम होती है, मैं उसको ये श्वासाहारी प्रवाही देती हूँ। के इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो फुल्ली आयुर्वेद है। जो हमारे मसाले होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा उनका यूज़ किया गया है। जैसे इसमें तेज पत्ता है, काली मिर्च है, मुलेठी है, लौंग है, इसमें भृंगराज है, इसमें सौंठ है, दालचीनी है, छोटी पीपली है, तुलसी, धतूरा, और दोस्तों एक बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ है जिसको बोलते हैं अमलतास। दोस्तों, इसमें थोड़ा सा गुड़ का पाउडर भी है, मतलब शर्करा भी मिली हुई है, शहद भी है, जिससे ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं लगती। दोस्तों, शेल्फ़ लाइफ इसकी लमसम 3 साल की है और 80 रुपये की आती है ये मात्र। और मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखाती, लेकिन दोस्तों मैं ये पी चुकी हूँ, 3 दिन से मैं इसको पी रही हूँ। बिल्कुल खाली बॉटल है ये, इसमें कुछ भी नहीं है। और दोस्तों, अगर बड़ों को लेनी है तो इसको 1 से 2 चम्मच और उतना ही गर्म पानी, गुनगुने पानी के साथ लेनी है। मतलब जितनी आप दवाई लेंगे उतनी बराबर मात्रा में आपको पानी लेना है। और बच्चों को भी 1 चम्मच वैसे दे सकते हैं, पर दिन में 1 बार। अगर 2 टाइम दे रहे हैं तो आधा आधा चम्मच दीजिए। बाकी दोस्तों, टाइम लगता है थोड़ा सा, मतलब अगर एलोपैथी की दवाई में 1 दिन में खांसी ठीक होती है तो इसमें 3 दिन लग जाएंगे, 2 दिन लग जाएंगे। लेकिन दोस्तों, ये 100% सिक्योर है। खासकर बच्चों के लिए तो दोस्तों मैं आपको हाईली रेकमेंड करूँगी, और आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अपने बच्चों को मत दीजिएगा कफ सिरप। यही दीजिए, या जो भी आप काढ़ा बनाते हैं तुलसी अदरक मसालों का, घर में जो बनाते हैं वो दीजिए, मुलेठी दीजिए, जायफल दीजिए। लेकिन दोस्तों, कफ सिरप कभी मत दीजिए। दोस्तों, बहुत ख़तरनाक होता है। अगर थोड़ी सी भी डोज ज़्यादा हो गई तो बच्चों की जान पे भी बनाती है दोस्तों। और बड़ों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है वो तो इसको रेगुलरली पिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बड़ों का जो तरीका है लेने का दोस्तों, वो खाली पेट लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और बच्चों को तो खैर खाना खाने के बाद भी दे सकते हैं, लेकिन बड़ों के लिए जो सबसे अच्छा है तरीका, वो खाली पेट है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।